नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आपका हमारे YouTube चैनल टेक्निकल अग्रवाद पर स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं DD फ्री डिश में एक मोस्टली फॉल्ट आता है जिसमें वीडियो आता रहता है लेकिन ऑडियो नहीं आती है। तो इस फॉल्ट में क्या कंपोनेंट ख़राब होता है तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखते रहिए। देखिए, इसकी मैंने ऑडियो की सेटअप बॉक्स से ऑडियो आवाज़ बढ़ा दी है, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही, और टीवी का भी रिमोट से बढ़ा दिया, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही। तो दोस्तों, इसमें एक ही कंपोनेंट फॉल्ट होता है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक आईसी लगी हुई है, तो ये आईसी ख़राब होती तभी ये फॉल्ट आता है। तो इस आईसी के नंबर है 4558। तो इस आईसी के ख़राब होने पर ऑडियो आती तो है लेकिन बहुत ही कम ऑडियो आ पाती है, तो इसे चेंज करना होता है। और ये आईसी हमें जो भी हमारे डेड कार्ड पड़े होते हैं उनमें मिल जाएगी आसानी से। तो इस पर सोल्डरिंग पेस्ट लगाकर इसे हटा लूँगा मैं, और फिर से एसएमडी से हीट करके आईसी को हटा लेंगे। दोस्तों, वो बहुत ही सावधानी से इसे हटाना चाहिए, क्योंकि साथ ही जब कार्ड गर्म होता है तब इसके साथ और भी कंपोनेंट होते हैं जो हट सकते हैं, लूज हो सकते हैं। तो बहुत ही सावधानी से इसे हटाना चाहिए। ये 8 पिन की आईसी होती है 4558, और इसे ही हमें चेंज करना होता है। तो मैंने डेड कार्ड से एक आईसी निकाल ली है, तो इसे अपन फिर से लगा देंगे। और लगाने के लिए इस पर एक डॉट बना होता है आईसी के ऊपर, और इस बोर्ड में जो कार्ड है इस कार्ड पर भी डॉट का चिन्ह बना होता है, तो देख करके लगाना चाहिए। और अब मैं सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसे सोल्डर कर दूंगा। जो डॉट होता है उस तरफ इसकी 1 नंबर पिन होती है, और देख करके लगाना चाहिए। दोस्तों, ये फॉल्ट मेरे पास कई बार आ चुका है, तो मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। तो अच्छे से सोल्डर कर देंगे, और सोल्डर करने के बाद फिर इसे थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे, क्योंकि जो पेस्ट लगा रहता है तो भी आवाज़ नहीं आएगी। और ये आईसी जो भी हमारे पुराने ख़राब कार्ड पड़े होते हैं उनमें मिल जाती है। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। जो भी सॉकेट हमने हटाए थे वापस लगा देंगे। ये ऑडियो वीडियो का आरसी केबल, अब ऑन करके देख लेते हैं। तो 4558 आईसी होती है, इसी को ही हमें चेंज करना होता है, और किसी भी कंपोनेंट को छेड़ने की ज़रूरत नहीं होती इस फॉल्ट में। तो देखिए, इसमें आवाज़ आ चुकी है। जो हम अपना टैग कार्ड लगाएंगे, आप जानते हैं ना? तो दोस्तों, इस प्रकार हम सेटअप बॉक्स को बड़ी आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। और दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अगली वीडियो में मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।